औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। आज हमने आपको बताने कोस्टोप्रो सिरप जो कि खांसी का बेहतरीन और ज़बरदस्त सिरप है, जो कि ऐसे बच्चों के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिनको ज़्यादा रात के वक्त खांसी आती है, और बड़ों को भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जो अधिक उम्र के लोग होते हैं उनको भी इस्तेमाल कर किया जाता है। ऐसे लोग जो रात को सोते वक्त कुछ ही देर बाद खांसी शुरू हो जाती है और जैसे काफ़ी देर तक चली जाती है, इसको हम रात के नाइट कोर कफ कहते हैं, यानी कि खांसी वाला दौरा। आज कोस्टोप्रो के बारे में आपको बताने कि इसके क्या बेनिफिट हैं और क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, लास्ट पे इसकी डिटेल बताएंगे, और क्या इसके अंदर जो फार्मूला तैयार किया वो क्या इसका फार्मूला है, जिसके अंदर जो फार्मूला तैयार किया वो प्रोमेथाज़ीन है। अब सबसे पहले मैं उनसे गुजारिश है कि जो मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं उनसे गुजारिश कि मेरी वीडियो को ज़रूर एंड तक ज़रूर देखा करें, और तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और पुराने समय से गुजारिश है कि वीडियो को ज़रूर देखा तक आपको मुकम्मल डिटेल इसकी मालूम होगा। अब आपको मैं बताता हूँ इसके इलामात, कौन सी इलामात में इसको इस्तेमाल करना चाहिए। ऐसे लोग जिनको बच्चे जो रात को सोते वक्त कुछ ही देर बाद उनको खांसी के अलामात शुरू हो जाते हैं, जिनके खांसी का दौरा पड़ जाता है, जो काफ़ी देर तक खांसी आती रहती है और तकरीबन 10 से 15 मिनट खांसी लगातार रहती है, जिसको हम खांसी का दौरा कहते हैं। ऐसी सूरत में जो बच्चे इस्तेमाल हैं उनको आते हो उसको 10 वज़न के इस्तेमाल से आप इसको इस्तेमाल करें। वज़न के जिनके 10 kg के हिसाब से आप 10 ml इस्तेमाल करेंगे पर डे। आप 3 ml सुबह दोपहर शाम आप इसको इस्तेमाल करें पर डे केजी के हिसाब से। इसके अलावा इसकी मैं ऐसी सूरत में इस्तेमाल करें जो कि यानी कि सांस की नाली में बलगम पर फंसा हुआ है, जिसके आपको एंटीबायोटिक का भी साथ इसके इस्तेमाल करते हैं, फिर भी आपको फ़ायदा नहीं होता है। ऐसी सूरत में आप कोस्टोप्रो को सिर्फ इस्तेमाल से आपको रात की खांसी से मुकम्मल निजात हासिल हो जाएगा। कोस्टोप्रो सिर्फ एक अच्छा और बेहतरीन कंपनी का है, जो कि पाकिस्तान की टॉप क्लास कंपनी में एक अच्छी कंपनी, जो कि हर पाकिस्तान की हर फार्मेसी और मेडिकल स्टोर आपको आसानी से मिल जाता है। कोस्टोप्रो सिरप ऐसा सिरप है कि जो कि रात को सोते वक्त खांसी अक्सर आती है, कि जिसकी वजह से काफ़ी लोग परेशान रहते हैं और सुबह कुछ भी नहीं होता है। अक्सर ऐसे होता है कि बुखार की सूरत में आपको रात को ज़्यादा खांसी आती है और दिन में सुकून होता है। ऐसी सूरत में आप कोस्टोप्रो का सिरप ज़रूर इस्तेमाल करें। इसके आप सुबह दोपहर शाम 2 चम्मच सुबह 2 दोपहर 2 शाम को आप इस्तेमाल करें। कोस्टोप्रो सिरप के इस्तेमाल से अगर आपको रात की खांसी से मुकम्मल निजात हासिल है, जो कि अच्छा और बेहतरीन कंपनी के साथ होने के नाते आपको अच्छा रिजल्टेबल सिरप है। इसके अलावा इसके बारे में अगर कोई आपको सवाल हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा कोस्टोप्रो सिरप के इस्तेमाल मैंने आपको बताया सुबह दोपहर शाम तो बड़ों के लिए, और बच्चों के लिए वज़न के हिसाब से इस्तेमाल करें 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम। और इसके अलावा इसका अगर कोई आपको मुज़र सर नज़र आ रहे हैं, इनके इस्तेमाल से आपको छाती में पेन शुरू हो जाए, सर दर्द चक्कर आना शुरू हो जाए, तो फिर आपने इसको हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करें। पहले अपने ज़ाती मौलिश या मशवरा करके आप इसको इस्तेमाल किया करें। वैसे भी आप कोई मेडिसिन इस्तेमाल कर रहे हैं तो अपने ज़ाती मौलिश या मेरे चैनल के साथ वीडियो देखकर आप इस्तेमाल करें। इसके अलावा इसका कोई अगर साइड इफ़ेक्ट हो रहा हो तो फिर भी अपने ज़ाती मौलिश से मशवरा करें, ताकि आपको बाद में इसकी कोई टेंशन ना हो। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और पुराने समय से गुजरे हुए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आपको मुकम्मल मेरी नई वीडियो आपका अपना और अपने दोस्तों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।